ਅੱਜ WhatsApp ग्रुपें दे विच एक तस्वीर वायरल थी पई है। वो तस्वीर क्या है कि एक दुल्हा बैठे थे उनके नाल साडे MNA साहब तशरीफ रखदन। MNA साहब उनके निकाह फार्म दे उत्ते बतौर गवाह दस्तखत करने पैन। ये हूँ तस्वीर दे विच डिठा वही सकदे। उन्हें दे हाथ दे विच एक पंखनुमा कलम है। उन कलम दे नाल वो मौसूफ दस्तखत बैठे करन और जरा दुल्हा है वो बड़ा खुश है कि मेरी ये शादी तो होते MNA साहब तशरीफ की थी बैठन मेरे निकाह तो आए बैठन एक मोतबर हस्ती है बच्चे कोई शक है नहीं बिल्कुल आ सकते। तस्वीर सट्टा वाले ने बड़ा दिलचस्प तबसरा किया उन्होंने। नंबर एक तो यह है किसी के असा जड़ा है शादियां भुगता सकते हैं, फातिया खानियां भुगता सकते हैं ते साकू तौसे दे कम्मे कारण ना आखो ना साढ़े को तवक्को रखा है क्योंकि असा रूपोश है। ठीक है सही बड़ा उनके को भी अच्छा तबसरा अगू तो मन के कीते सी। अगू तो मन के क्या कीते सी अगू तो यह किसी के बिया ही सादा सियासतदान है जड़ा कराची दे विच कब्रिस्तान गिंदा खड़े ते उत्थे कब्रिस्तान बने ना खड़े। ठीक है सही शायद उत्थे कराची जरूरत ज्यादा हो सी ते तौसे घट हो सी तहसील तौसा जिला तौसे घट हो सी। ठीक है सही ये हमेशा वतीरा रहेगा सारे सियासतदाने दा कि वो हमेशा कने ये सुचेनन कि असा ते जिला तौसा को कोई चीज नहीं देवनी असा इन्हें दा कोई काम नहीं करना लिहाजा जेरा कुछ करने अपनी जात और अपने अगवान जेरे जाती करिंदे खड़ना उन्हें दे हक करने उनके को भी अगो बन के वो एक बड़ा खूबसूरत जुमला लिखे हुआ कि बिया जरा त्रीजा सादा सिलेक्टेड है जरा MPA है ओ हाली तक नींद रहे ख्वाब खरगोश है बड़ी मेरे को हैरत है ये हैरत दा मिला जुला रुझाना और वाकई इनको तौसे दे मसाइल दा कोई इदराक कहनी कोई किसी कहनी ए ना सुचेंदन हालांकि NA 199 को लिठा वने या PP 284 और 85 को लिठा वने तो मसाइल दा गढ़ बनया पे किथे भी कोई मसला हल नहीं पिया थींदा ना ये सियासतदान जाती तौर ते करन चाहन ये हुन जरे चाचा भतीजा खणन था मेरे ख्याल के मुताबिक खाजगान कने इकतदार जरा है वो गुज़िश्ता 20 साल तो आना पे और उनके को पहले उन्हें बुजुर्गों को हा यकीनन मैं समझता कि सारे शहर का ये लोग असासा हैं ये असासा जो हैं ना ये बला सारी तहसील को इसलिए कोई बचावन कि इन असासे को सकी में बचावने इंदे नाल ही मुखलिस थी करावन हुन ये थी गया सारे ओ मुंतखब सियासतदान जेरे भारी मैंडेट गिन के गए वल दे थे ऐसा जमात इस्लामी को हुन जमात इस्लामी तो आने पे जमात इस्लामी जो ले देते हैं जमात इस्लामी हमेशा ने एक बड़ा बेहतरीन किरदार अदा किते मस्बत किरदार अदा किते जिला तौसा दे होते हैं उन्हें बड़ा कम किते सैलाब के दौरान 2010 के 2010 वाले सैलाब के भी उन्हें कम किते 2022 वाले सैलाब उन्हें कम किते और बिला खौफ व खतर काम किते ने और ऐसा काम किते ने कि ए तफरीक उन्हें कह नहीं कि एक केरी पार्टी नाल है एक केरी पार्टी नाल ताल्लुक रख दे कोई ऐसी तफरीक कह नहीं उन्हें जरा काम किते उनदे उत्ते ही वो मुनहसर रह गए कि असा एक अच्छा काम करने पे हैं यकीनन वो सियासी व मजहबी जमात है इंदे कोई शक नहीं किता मैं लेकिन मजहब दे विच भी सियासत की इजाजत है वो लोग हमेशा तोरी जंग लड़दन वो लोग तोरे अगवान बनदन हुन जिला तौसा दे विच सब तो जड़ा अहम मसला में ना पे तौसा सिटी दी जड़ी सैवरेज है उत्था लोग आदन कि इतना कश्तियां खड़ा दो कितना खड़ा दो फर्ज करो चौक हाशिम कने मलिक चौक तक इतो नहीं कश्ती होनी चाहिए लोग आमन वंजन क्रॉस करन या उन्दे उत्ते एक दिलचस्प तबसरा करन साडे सोशल मीडिया एक्टिविस्ट कि ए फिश फार्म है ए मछली फार्म है ए अस तो ठेके ते दे सकते हैं ए ठेके वास्ते है ए तुम सारे को गिन सकते हो। सब तो अजियतनाक जड़ी जगह है वो है हस्पताल चौक चौक हाशिम जको आते हैं उनके अगू पानी इतना ज्यादा है कि कुछ भी तस्वर किया वन सकते गंदगी और गलाजत इतनी पई है लेकिन सारी इंतजामिया टस्क ने मस नहीं थी ये वो माफिया है जेरे DC और कमिश्नर दे हकामात भी हवा उड़ा देन ये वो माफिया है जेड़ा के वजीर आला पंजाब दे अहकामात भी हवा उड़ा देन लेकिन कुछ नहीं करने जमात इस्लामी बरसरी इकतदार नहीं आ सकी जमात इस्लामी उनने मुंतखब नुमाइंदे का मुकाबला नहीं कर सकती जमात इस्लामी जारहाना सियासत करनी पई है
जमात इस्लामी मज़ाहमत की सियासत करनी पई है, जमात इस्लामी ई मसाइल दे उत्ते सियासत भी करनी पई है, यकीनन उन्हां दे राइट्स हैं। लेकिन मैं उन्हां लोगां ने सवाल करना जेड़े लोग रोजाना अजियत बर्दाश्त करन अपनी गली दे विच, अपने मोहल्ले दे विच, अपने घर दे विच, अपने सारे शहर दे विच अजियत बर्दाश्त करन, जिन्हें दा सैवरेज दे नाल सारा घर तबाह थिया पिया है, जिन्हें दे नाल सेमोथोर दा मसला बनया पिया मकान दे विच। क्या ओ लोग भी जमात इस्लामी दा साथ दे सन? ओ लोग भी वेसन ओ एहतजाज दे विच शिरकत करे सन? क्या ओ लोग भी इन्ने मुंतखब सियासतदाने कने ये सवाल करे सन कि साडे मसाइल हन? लेकिन इत्थों दी जेह्ड़ी मुस्लिम लीग नून दे लोग हन ओ उन्हां दे खिलाफ ही हलवे कि ये लोग भी उंदे च बराबर दे शरीक हन, जुर्म च शरीक हन कि ये साडे मसाइल नहीं चले। लेकिन आवाम दे ज़हन दे च हिक गल बैठी हुई है कि अस वोट देवणे हिक्के बंदे को देवणे, 20 बंदे ने मुकाबले दा है कहना। ओ बदबख्तो अगर तुसां कि बे को वोट ॾिसो बिया असी इने मुकाबले च त इंदे कोलों तुहाडी जान छुटसी। अगर इंदे कोलों तुहाडी जान ना छुटी त इने जाती कारिंदे हमेशा फायदा चैनन और फायदा चैने रह वेसन और हमेशा तुहाडा खून चुसने रह वेसन। अगर तुसां इंदे उत्ते अमल ना कीता, अगर तुसां अज एहतजाज ना कीता, अगर अज तुसां जमात इस्लामी दा साथ ना दिता तो मैं समझदा कि तुसां असां सारे मुजरिम होसूं और इन मुजरिम दे विच मुजरिमाना गफलत दे विच सारा जेड़ा नुकसान थिना पे होती सी। लेकिन मैं जाती तौर पर समझदा, मैं कई सियासी पार्टी दे नाल ताल्लुक नहीं रखदा, लेकिन मैं समझदा कि जमात इस्लामी दा किरदार हमेशा मस्बत रह गए। ना कि हूँ शादी वाले को, ना कि हूँ फातिह वाले को पकड़ो, बल्कि उन्हें लोगों को देखो, उन्हें लोगों दे अगवान बनो जेह्ड़े तुहाडे मसाइल को चैनन, जेह्ड़े तुहाडे मसाइल दे हल दे विच अगवान बनदन, अग्गू ते वेंदन। तुसां उन्हें लोगों को देखो, ना कि तुसां उत्थे ही खड़े रहो। अगर अज तुसां अपना मुहासबा ना कीता, इन्हें सियासतदानें दा मुहासबा ना कीता, तां मैं समझदा कि तौंसा पिछू ते लगावे सी, तौंसा पिछू ते लगावे सी। बस।